हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल जी के ज्ञान में। चलिए दोस्तों, आज आपके लिए महत्वपूर्ण सवाल लेके आया हूँ। पहला प्रश्न है, केंद्र की सहायता से उत्तर प्रदेश में मिड डे मील योजना कब शुरू हुई है? तो दोस्तों, इसका ऑप्शन पहला है 1995 ईस्वी में, ऑप्शन 2 1997 ईस्वी में, ऑप्शन 3 2000 ईस्वी में, ऑप्शन 4 1992 ईस्वी में। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर है 1995 ईस्वी में। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उत्तर प्रदेश में कुल कितने कृषि विश्वविद्यालय हैं? ऑप्शन 1 4, ऑप्शन 2 5, ऑप्शन 3 6, ऑप्शन 4 3। तो दोस्तों, इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन 3 6। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उत्तर प्रदेश में उर्दू को द्वितीय राजभाषा कब घोषित किया गया? ऑप्शन 1 1986 ईस्वी में, ऑप्शन 2 1989 ईस्वी में, ऑप्शन 3 1982 ईस्वी में, ऑप्शन 4 1991 ईस्वी में। तो दोस्तों, इसका राइट ऑप्शन है 1989 ईस्वी में। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उत्तर प्रदेश में स्कूल चलो अभियान की शुरुआत कब की गई थी? ऑप्शन 1 1992 ईस्वी, ऑप्शन 2 1995 ईस्वी, ऑप्शन 3 2000 ईस्वी, ऑप्शन 4 1997 ईस्वी। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन 3 2000 ईस्वी। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अशोक के स्तंभ का निर्माण किस स्थान के पत्थरों से हुआ? ऑप्शन 1 चुनार, ऑप्शन 2 नागौर, ऑप्शन 3 परीक्षा, ऑप्शन 4 चित्रकूट। तो दोस्तों, इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए चुनार। चुनार के पत्थरों से हुआ था। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दशावतार मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन 1 देवा शरीफ, ऑप्शन 2 वृंदावन, ऑप्शन 3 बिठौर, ऑप्शन 4 देवगढ़। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन 4 देवगढ़। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उत्तर प्रदेश में कुल कितने लघु मेलों का प्रतिवर्ष आयोजन होता है? ऑप्शन 1 700 मेले, ऑप्शन 2 2250 मेले, ऑप्शन 3 1810 मेले, ऑप्शन 4 1120 मेले। तो दोस्तों, इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी 2250 लगभग मेले जुड़ती हैं उत्तर प्रदेश में प्रति साल। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक प्रचलित लोक नृत्य निम्न में से कौन सा है? ऑप्शन 1 नौटंकी, ऑप्शन 2 कर्मा, ऑप्शन 3 छपेली, ऑप्शन 4 चोलपुल। तो दोस्तों, इसका राइट ऑप्शन है नौटंकी। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। स्वामी हरिदास जयंती प्रतिवर्ष उत्तर प्रदेश के किस नगर में मनाई जाती है? ऑप्शन 1 वाराणसी में, ऑप्शन 2 आगरा में, ऑप्शन 3 इलाहाबाद में, ऑप्शन 4 वृंदावन में। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन 4 वृंदावन में। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उत्तर प्रदेश में 1860 ईस्वी में निम्नलिखित में से किन दो संग्रहालयों को मिलाकर एक कर दिया गया है? ऑप्शन 1 इलाहाबाद लखनऊ, ऑप्शन 2 लखनऊ वाराणसी, ऑप्शन 3 इलाहाबाद मथुरा, ऑप्शन 4 लखनऊ मथुरा। तो दोस्तों, इसका राइट ऑप्शन है इलाहाबाद लखनऊ। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उत्तर प्रदेश को कितने न्यायिक जिलों में बांटा गया है? ऑप्शन 1 42, ऑप्शन 2 44, ऑप्शन 3 46, ऑप्शन 4 48। तो दोस्तों, इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन 3 46। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उत्तर प्रदेश में लोक अदालतों की शुरुआत कब की गई? ऑप्शन 1 1977 ईस्वी में, ऑप्शन 2 1987 ईस्वी में, ऑप्शन 3 1989 ईस्वी में, ऑप्शन 4 1974 ईस्वी में। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर है 1987 ईस्वी में। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्न में से कहाँ नगर निगम नहीं है? ऑप्शन नंबर 1 रायबरेली में, ऑप्शन 2 कानपुर में, ऑप्शन 3 गाजियाबाद में, ऑप्शन 4 बरेली में। तो दोस्तों, इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन 1 रायबरेली में नगर निगम नहीं है। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उत्तर प्रदेश में राज्यसभा में कितने सदस्य प्रतिनिधित्व करते हैं? ऑप्शन 1 39, ऑप्शन 2 28, ऑप्शन 3 30, ऑप्शन 4 31। तो दोस्तों, इसका राइट ऑप्शन है 4 31। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और हमारा ये आज का आखिरी सवाल है, जिले की पुलिस बल का प्रधान कौन होता है? ऑप्शन नंबर 1 पुलिस अधीक्षक, ऑप्शन 2 उप पुलिस अधीक्षक, ऑप्शन 3 सर्किल इंस्पेक्टर, ऑप्शन 4 इंस्पेक्टर। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन 1 पुलिस अधीक्षक। आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो वॉचिंग माय वीडियो।